अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम जिस बीमारी के मुतालिक बात करने वाले हैं वो है अस्थमा यानी सांस फूलने की बीमारी। ये उस वक्त होता है जब सांस की नालियां तंग हो जाती हैं, जिससे सांस लेने में दुश्वारी होती है। खांसी, सांस में सीटी जैसी आवाज और सीने में घुटन इसकी आम अलामात हैं। अगर वक्त पर इलाज ना किया जाए तो ये खतरनाक साबित हो सकती है। याद रखें, दमा का मुकम्मल इलाज नहीं मगर एहतियात और बाकायदा दवाइयों से जिंदगी आम लोगों जैसी गुजारी जा सकती है।